क्या आपने कभी रात के आकाश में एक सीधी कतार में चलती रोशनी देखी है, जैसे आसमान में कोई ट्रेन दौड़ रही हो? घबराइए मत, ये यूएफओ नहीं है, ये हैं स्टारलिंक सैटेलाइट्स। स्पेस एक्स कंपनी द्वारा भेजे गए हजारों छोटे सैटेलाइट्स। इनका मिशन है दुनिया के हर कोने तक तेज इंटरनेट पहुंचाना, चाहे वो पहाड़ हो, रेगिस्तान या समंदर। जहां मोबाइल नेटवर्क नहीं पहुंचा, वहां अब इंटरनेट की किरण स्टारलिंक से पहुंच रही है। तो अगली बार जब आप आकाश में चमकती हुई लाइन देखें तो याद रखिए, ये भविष्य की रोशनी है। ऐसे ही और रोचक फैक्ट्स के लिए नॉन डिफ्टी चैनल को सब्सक्राइब करें।